लो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखो, बहुत मज़ेदार है। ये देखो, ये सोया हुआ है इसका हस्बैंड। अरे बाप रे, पत्नी इसको चप्पल फेंक के मार रही है। कोई बात नहीं, अब ये बहुत सारा गुस्सा में है क्योंकि ये दिन भर काम यही करती है और ये तो कुछ करता नहीं है। ये लो, बेचारा खींचने के लिए आ गया। सारा काम रखता है, एक दिन में ही कर देगी। ओ भाई साहब, इतना मेहनत एक ही चप्पल का काम है। अब लगता है सो जाएगा। अरे बाप रे, फिर ये आ गई तो क्या एकदम पूरा मारवे करेगी। अरे बाप, फिर से ये मारी। ओ भाई साहब, अब ये क्या करेगी? इसका दुख तो ख़त्म ही नहीं हो रहा है। दुख पे दुख, दुख पे दुख बढ़ ही रहा है।